Good morning, good morning. Very good morning, all of you, my dear student. Akansha, Ronak, Amritanshu, Ankit, Rishabh, Satyam, Sharda, Sudhansu. Everybody, very good morning. How are you? Good morning, sir. Good morning, good morning. Sudhansu, Sharda, good morning. Prarthna, good morning. Prarthna has left. I think Prarthna was there, no? Okay, now see, yesterday I have started the chapter probability, is it? Yes, sir. And good morning, Ankit. And it is and we have been discussing about how to find the probability. Okay, I have been explaining that the blueprint of CBSE for class 9. Sir, who has given the term probability? See beta, we have many more persons, understand, they have given this term, but this is the game of chance. This is written by Italian mathematician J. Cardan. Okay, फिर many of the things have been done. See here, it is 1623 to 1666 Best Pascal, and Pierre de Fermat, that is from 1601 to 1665. But before this also, that Italian mathematics J. Cardan, it introduced the game of chance. And see, everything is just surrounding or just rotating about the point probability. A game of chance is also the term that is probability. Probability is an English word, so telling probability does not mean this is about the chapter of mathematics. But when you are writing something about a game of chance and that point is only rotating about the probable outcomes, then you can term it as probability. Okay, so here many more things. See, Laplace, do you know, have you heard this name, Laplace correction of sound, velocity of sound, Newton's law and Laplace correction? No. Okay, in physics class 9 we will be studying this. Okay, sound is a chapter you will have to study, and we will be discussing how Laplace has corrected Newton's formula. Clear? Now, Bernoulli's experiment. See, Bernoulli's law you will be studying in class 12. There is a probability chapter in class 12, and in which we will be studying Bernoulli's theorem. Okay, now A.A. Markov has also given this. A.N. Kolmogorov, born 1903, does not mean it has come to the end. But I think the publication of this book was very previous, so he should have been right. Now, so got it, Ankit? See, number of favorable outcomes and total number of outcomes, this ratio is called probability. Okay, now okay, today wait a minute. Raghavan sir, aaj attendance ka link aaya hai ki nahi? Raghavan sir, aaj attendance ka link aaya hai ki nahi? Nahi, main register pe bana deta hu sir. Main register pe bana deta hu. Ab wo to theek hai, बट हाँ ये है, दिस इज, वेट अ मिनट बेटा, आई एम जस्ट गिविंग यू. राइट
यस यस टाइम उसका कोई टाइम नहीं रहता, तो ये बेस्ट वे है गाइस, है ना, सुबह हम लोग 2-5 मिनट लगा के सुबह अटेंडेंस बना देते, तो दैट विल बी बेटर ऑफ थिंग राइट। WMK चलो ठीक है, चलो वी डन विद द अटेंडेंस थिंग नाउ। ओके जस्ट अ सेकंड। गुड मॉर्निंग सर। वेरी गुड मॉर्निंग प्रार्थना, क्या आप बीच में कहीं गई हुई थी? बीच में मुझे लगा कि नो सर अभी तो ऑन की है। ओके ओके। गुड मॉर्निंग सर। गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग श्रुति, हाउ आर यू? ओके रेज योर हैंड्स दोज हु वाला प्रिपेयर फॉर द प्रेजेंटेशन। मैं भी प्रिपेयर। Wait, I am giving you attendance link. Are you suitable to do? Great, great. Saurabh, Anish? So, once you have a class, if you have a present, you will have a friend. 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 बाकी और बच्चे समृद्धि सिद्धि वेट कीजिए बेटा बस। सुहानी गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग सर। गुड मॉर्निंग बेटा, आई एम प्रोवाइडिंग यू द अटेंडेंस लिंक। ओके हु इज दिस 912 बाय द वे 912 कौन है? Okay, sorry. Okay, fine. And who is 487? 487, who is? Why this is? Okay, fine. Whoever it is, chalo, we'll start with Ayush. Chalo, Ayush, go ahead. Aap ek kaam karna, jitna screen share kar lena, jo bhi aapko hai na, aapko dikhana. And then we'll let's speak. So we'll start with Sahil, and I'll give you marks on this. Well. जितना ज्यादा हम लोग कोशिश कर सकते हैं उतना आज हम लोग कर रहे हैं, है ना। टाइम लिमिट आपके पास है ना, 3-4 मिनट्स रहेगा, मोस्ट ऑफ टाइम आई विल ट्राई टू मेक श्योर दैट ना 5 मिनट्स आप कर लेते हो, तो जरा सा मैं कार्ड निकाल लेता हूं एंड आई मार्क यू ऑल ऑफ यू, है ना, आप तो मार्क कर दीजिए एंड पर्सनली आप लोग को मैं मैसेज करके बता दूंगी कहां कहां क्या क्या, ठीक है। फर्स्ट टाइम यस बच्चे बच्चो, आई एम राइटिंग द एक मिनट जस्ट एक मिनट यू नो हैव अ प्रेजेंटेशन फॉर ऑल ऑफ यू देन वी मे यू नो शो स्पीक टू टुमारो एज वेल। ओके व्हाई दिस इज नॉट बीइंग शोन? हां शुरू। हां बच्चे एफएसएक्स वेट अ मिनट इज द एफएसएक्स डब्ल्यूएमके एफईआरटी डेली हो रहा है, एफईआरटी एफएसएक्स ठीक है, डेली प्रेजेंटेशन हो रहा है। दो दिन, एक सेकंड, एक सेकंड, मेरे बात सुनो, दो दिन अगर मैं प्रेजेंटेशन कर लूं तो उससे सिलेबस क्या पीछे हो जाएगा, या हम बहुत पीछे हैं सिलेबस में? यस आई एम शेयरिंग, वेट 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 अ मिनट बेटा, ये कोचिंग इंस्टीट्यूट नहीं चल रहा है बच्चा, ये बात मुझे समझ होगा, ठीक है, या हम सिलेबस के पीछे नहीं भाग रहे, वी आर ट्राइंग टू मेक द बेस्ट आउट ऑफ यू, वी आर ट्राइंग टू ब्रिंग द बेस्ट आउट ऑफ यू। यहाँ पे बहुत सारी चीजें होती हैं जो हमें पढ़ाते होते हैं, हमारे सिलेबस के अलावा करना पड़ता है, ठीक है। प्रेजेंटेशन इज वन सच थिंग वेयर यू कैन यू नो ब्रिंग। ओके बेटा, आई एम शेयरिंग इट टू द ग्रुप, ओके, और ब्रॉडकास्ट ग्रुप, ये यू नो बिकॉज़ हां आ गया नाउ, ठीक है। अगर आप दिस इज प्रेजेंटेशन कर रहा है तो कितना डिफरेंस होता है, कितना यू नो इंपैक्ट पड़ता है एक सेंटेंस पर, ठीक है। तो डोंट थिंक कि अगर दो दिन पढ़ाई यू नो अगर हम नहीं करेंगे, और ये पढ़ाई ही है एक तरह से, यार के बारे में आप जानोगे यू नो, किसी का प्रेजेंटेशन देखोगे तो देयर इज नॉट एन इशू, ठीक है। कंटिन्यू बच्चे, कंटिन्यू। या Thank you.
तो बच्चों ऑलरेडी आई हैव शेयर्ड द लिंक, हैव यू गॉट दैट? नो नो यू कैन नॉट, यहाँ से भी वन टिक नहीं है। मोबाइल से मीटिंग क्यों नहीं ज्वाइन हो रहा है? Good, I wish. Can you please? Yeah. Wait, the screen, you cannot see it clearly. Wait. Join. Now here I am joining, or I have joined. Now I am pasting it in the group. Okay, good Ayush. And what was that case name? Can you please, you know, reiterate the case name? What was the case name? I have shared it. Okay, fine. To the WhatsApp. So this was the PIL against what? Can you please summarize it once? Wait a minute, wait. It is taking more time and it usually does not take place. It is based on the road accident, right? Yeah. Okay, fine. Good. Okay. Am I audible? Fine. No. From mobile, I am not audible to you. Thank you, Ayu. Why this is this WMK? ठीक है, यस। नो डिलीवर अ प्रेजेंटेशन। ओके, थैंक यू आयुष। हू वुड गो नेक्स्ट? ओके, हू वुड गो नेक्स्ट? शिवम। अभी रिसर्च कर रहे हैं, मतलब तब तक बोल रहे हैं तो मैं Now the link is given to you. See, have you got that? Okay, and I am just taking copy of it. Samriddhi, jaldi se aao. Okay, fine. Prisha, tumne kiya presentation? Chaliye beta. Bye. Now it is to you. You can submit your attendance. See. Okay, your homework was to complete the very first exam. I have been solving 3 to 4 questions in that. So tell me, how many of you have done that exercise and do you have any problem in that exercise or not? 15.1. If you have any question in exercise 15.1, I am here. Please, out of 13, how many questions you have solved? Sir, kuch complete. Okay, now if you have any doubt, ask. Please, go on asking. Bolo beta. So question number 6. Question number 6, Aditya Raj, is it? Yes, sir. चलिए आदित्य बताता हूँ question number 6. See. Question number 6, refer to 14.7.
There is a table of 14.7. Wait, where is the table 14.7? Oh, table 14.7 is in the chapter 14, beta. See chapter 14, because it is 15. So chapter 14.7, find the probability that a student obtain less than 20% in mathematics test. चलिए मैं आपको बताता हूँ, इसके लिए एक question मैं खुद से बना दूँ. बोलिए, देखिए, जैसे question कहता है. Okay sir. Okay, now see the question. Question कहता है कि less than 10, इसमें cumulative frequency लेना होता है. Class 9 के statistics में आप पढ़ोगे, तो इसमें cumulative frequency एक term आता है. तो बोलता है कि लेस देन 10, 5 बच्चे हैं. लेस देन 20, 12 बच्चे हैं. ठीक है, और टोटल बच्चे मान लो 100 बच्चे हैं. टोटल बच्चे कितने हैं? 100. तो बोल रहा है फाइंड द प्रोबेबिलिटी दैट स्टूडेंट स्कोर 20% से लेस किया इन मैथमेटिक्स. तो सिंपल है, 12 बच्चे 20 से कम स्कोर किया, मतलब 12 डिवाइडेड बाई टोटल बच्चा. This is the probability. Clear हुआ? समझ में आया? बोलो. जैसे question क्या कह रहा है? Probability that student obtain less than 20% of marks. तो जितने बच्चे total हैं वो नीचे लिख दो, और जितने बच्चे ने 20% से कम marks लिया है उसको ऊपर लिख दो. आ गया probability. अब बोल रहा है find the probability that a student obtain marks 60 or above. इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि जो जो बच्चे 60 और ऊपर के नंबर लिए हैं उनकी गिनती करो. अगर वो मान लो 25 हैं और टोटल बच्चे हैं मान लो 100 या 150 या जो भी है, 150 मान लेते हैं, तो इसके रेशियो को हम कहेंगे 1/6 इज द प्रोबेबिलिटी ऑफ द स्टूडेंट हु हैज ऑब्टेंड मार्क्स 60 और अबव, दैट इज द प्रोबेबिलिटी. क्लियर है रौनक, आदित्य राज? क्लियर है? यस सर. यस सर. और कोई क्वेश्चन? Very good, very good. Anything else which you would like to say? Bolia. This was a Bandhua versus what? Bolia, beta. Sir, 8, question number 8. What was the wording? Okay. Question number 8. It says, refer to question number 2, exercise 14.2. It is the 14.2 again. This question is about from that chapter. What is the empirical probability that an engineer lives? देखो, वो एक question होगा जिसमें engineer के बता रहा है कि कहाँ पे engineer लोग reside करता है, रहता है, समझ गया ना, काम से. तो बताया होगा कि 5 किलोमीटर के अंदर 20% रहता है, 7 किलोमीटर के अंदर 40% रहता है, इस तरह से. तो total तो तुम्हारा जो भी है उतने engineer हो गए, और जो इंजीनियर की संख्या 7 किलोमीटर के अंदर रहता है उसको ऊपर लिख दो, डिवाइडेड बाय टोटल इंजीनियर, है ना. मतलब न्यूमरेटर हो गया नंबर ऑफ इंजीनियर्स हु लिव नियर टू 7 किलोमीटर फ्रॉम द वर्क प्लेस, डिवाइडेड बाय टोटल नंबर ऑफ इंजीनियर्स. क्लियर है? बोलो, आ रहा है? समझ में आया अंकित? यस सर. उसी तरह से बोल रहा है मोर देन और इक्वल टू, ये लेस देन बोला है. तो अगर मान लो इसका आंसर 1/3 आता है, तो बोल रहा है मोर देन और इक्वल टू 7, तो डायरेक्ट इसको 1 में से घटा दो तो भी आंसर आ जाएगा. ठीक है सर. क्या हुआ? चलिए, अब हमें नंबर ऑफ इंजीनियर नंबर ऑफ इंजीनियर उस क्वेश्चन में दिया होगा ना, उस टेबल में दिया होगा, या तो परसेंटेज के फॉर्म में दिया होगा, और नहीं तो आप देखो बुक, देखो देखो बुक, क्वेश्चन नंबर 2 का देखो, 14.2. आई एम सीइंग. ओके वेट, बेटा आई एम सीइंग दैट चैप्टर नंबर 14 एंड आई विल जस्ट गिव यू a glimpse of the question. Next, 14.2 mathematics chapter number 14 is statistics. 14.2
क्वेश्चन नंबर 14.2 वेट बेटा क्योंकि रेफरेंस जो क्वेश्चन का दिया हुआ है ना 14.2 का दिया हुआ है हाँ 14.2 का क्या बोल रहा है क्वेश्चन में क्वेश्चन नंबर 2 एक्सरसाइज 14.2 देखिए क्वेश्चन नंबर 2 मैं देख रहा हूँ तो डिस्टेंस इन किलोमीटर 40 इंजीनियर्स दिया हुआ है टोटल कितने हैं 40 इंजीनियर हैं और उनके वर्क प्लेस से बीच का डिस्टेंस जो है वो अन ग्रुप्ड डाटा में दिया हुआ है तो मैं आपको इसका एक फोटो ले लेता हूँ और ये फोटो आपके साथ शेयर कर देता हूँ क्योंकि वन नोट पे तो हम इसको जूम कर ही सकते हैं ये रहा फोटो और नहीं कल लेकिन व्हाइट कलर का छूटा हुआ था एक तो नहीं पता है सर लेकिन कल जो है छूटा हुआ था एक और पूछिए आप व्हाइट कलर का था बड़ा सा है ना तो बात हो रही थी कि ये किसका छूटा पूछे दीदी से या किसी से मिल जाएगा चार्जर चलो बेटा यहाँ देखो क्वेश्चन नंबर 2 दिख रहा है आप लोगों को यहाँ पे दिख रहा है कि नंबर ऑफ इंजीनियर यस सर दिख रहा है इंजीनियर है और हमसे कह रहा है 7 किलोमीटर से कम मतलब 7 से कम लेना है 7 से कम कौन हुआ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 कितने हैं बेटा कितने हैं 10, 11, 12, 13, 14 कहाँ है बेटा 1, 2, 3 लास्ट थर्ड 4, 5, 6, 7, 8, 9 सात नहीं बेटा 7 से लेस बोल रहा है ना क्वेश्चन में सर 7 से लेस करना तो 9 सर आप 7 भी ले लिए नहीं 7 कहाँ पे लिया हूँ अच्छा ये वाला ना तो वहाँ ठीक है तो 7 नहीं लेना होगा मतलब टोटल हो गया 9 और टोटल कितने हैं बेटा 40 तो 9/40 हो गया ना आ गया अब क्लियर हुआ तो हमेशा याद रखना यस सर तो हियर इज क्वेश्चन नंबर 8 और कोई है विद इन हाफ किलोमीटर सर 12 हाफ किलोमीटर के अंदर बेटा मुझे तो नहीं लगता एक से छोटा कोई नंबर था मतलब 0 आ जाएगा 0/40 क्योंकि कोई भी 2 किलोमीटर से छोटे जगह पे तो रहता ही नहीं नहीं सब 2 से ज्यादा दूरी पे रह रहे हैं आ गया और कोई क्वेश्चन पूछिए 12 चलिए 12 देखते हैं कौन पूछ रहा है ये नाम क्या है उज्जवल देखिए क्वेश्चन नंबर 1 एक्सरसाइज 14.2 यहाँ बोल रहा है प्रिपेयर करो 12 12 क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर 5 14.2 यू वेयर आस्क्ड टू प्रिपेयर अ फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल रिगार्डिंग द कंसंट्रेशन ऑफ सल्फर ऑक्साइड इन द एयर इन पार्ट्स पर मिलियन ऑफ सर्टेन सिटी ऑफ 30 डेज फाइंड द प्रोबेबिलिटी दैट द कंसंट्रेशन ऑफ सल्फर डाइऑक्साइड इन द इंटरवल दिस मतलब 0.16 नहीं लेना है लेकिन 0.12 लेना है ठीक है
मतलब हमें 0.12 लेना है और 0.15 लेना है और 30 दिन में, ठीक है ना। तो मतलब डिवाइडेड बाय 30 और नंबर ऑफ डेज निकालना है। तो चलिए हमारे पास अभी भी वही रह गया क्वेश्चन, ये है 5 नंबर क्वेश्चन और इसमें गिनना है जो 0.15 से छोटा हो और 12 से बड़ा हो, समझ गया ना। तो 0.15 से छोटा और 12 से बड़ा, दिख रहा है आपको यहाँ नंबर 12 इंक्लूड होगा और 12 के बाद 13 इंक्लूड होगा, 13 के बाद 15 तो इंक्लूड नहीं होने वाला है, 15 इंक्लूड होने वाला है पर 16 नहीं होने वाला है। तो यही होगा या और कोई नंबर इसमें दिख रहा है, बोलिए। नो सर, इंटरवल जो दिख रहा है वो जीरो, नहीं सर अब नहीं दिख रहा, 0.16 बोल रहा है। तो ये वाले को इंक्लूड नहीं करना है, हमको देखना है 0.12, 0.13, 0.14, 0.15, यही चारों की गिनती करनी है इस गिवन 30 दिन के टेबल में से। तो मैं जो देख रहा हूँ वो केवल यही दोनों दिख रहा है मुझे अभी तक, एक ये दिख रहा है और एक ये दिख रहा है, और कोई नहीं दिख रहा है। आप लोग को अगर कोई दिख रहा हो तो ठीक, नहीं तो फिर हम किसी के साथ जाएंगे, 2/30 कट करेंगे तो आएगा 1/15। हो गया सर, समझ में आया ये क्वेश्चन? यस सर। मतलब टोटल डेज है 30 और 30 में तुम रिकॉर्ड कर रहे हो जो भी पॉल्यूशन का पार्ट है या जो भी आ रहा है पॉल्यूटेंट का पार्ट पर मिलियन, और उसके ऊपर ये जो भी डाटा दिया है, बट एग्जैक्टली जो फॉर्मूला है वो ये है, नंबर ऑफ डिजायरेबल आउटकम फेवरेबल आउटकम डिवाइडेड बाय टोटल आउटकम, यही फॉर्मूला हमारा हर एक जगह काम कर रहा है। कोई और क्वेश्चन आपके दिमाग में अगर कोई लग रहा है पूछिए बेटा। सही, 0.16 को क्यों नहीं लिए? स्टेटिस्टिक्स में जब आप इंटरवल को काउंट करते हो तो हम इसको कंटिन्यूअस इंटरवल कहते हैं, और यहाँ पे यूं ऐसे लिखते हैं, जैसे मान लो 0 से 10 है, फिर 10 से 20 है, इसमें जो है ना वो 0 से लेके 9 तक इसमें लिखेंगे, इंक्लूड करेंगे, और 10 से लेके 19 तक इसमें करेंगे, आ रहा है समझ में? और 20 से 30 होगा तो इसमें 20 इसमें आएगा और 29 तक आएगा, आ रहा है समझ में सानू? सर तो ये ध्यान रख लीजिएगा। नेक्स्ट सर क्वेश्चन नंबर 10, चलिए क्वेश्चन नंबर 10 में आते हैं हम। सर एक्टिविटी वाले क्वेश्चन को करना है क्या बेटा? सर बैठ के ऑब्जर्व करना है रोड पे, 9 नंबर क्वेश्चन के लिए। एक मिनट बेटा, ये वाला क्वेश्चन क्यों आधा दिख रहा है? अच्छा ये 14 पॉइंट वाला है, इसलिए क्वेश्चन नंबर 10 का। हाँ, इट इज एन एक्टिविटी। Ask all the students in your class to write 3-digit numbers. Choose any student from the room at random. What is the probability that the number written by her or him is divisible by 3? Remember that a number is divisible by 3 if the sum of its digits is divisible by 3. ये बोल रहा है, ये एक activity है कि हम अपने class में total बच्चे को लें और सारे बच्चे को कहें कि तुम लोग जो हो ना वो 3-digit का नंबर लिखो, समझ गए? तो टोटल बच्चे कितने हैं, मान लो टोटल बच्चे हैं हमारे क्लास में मान लो 50 बच्चे हैं, तो 50 बच्चों को हमने लिखने को दिया 3-digit का नंबर, तो 50 बच्चे ने कोई 127, कोई 294, कोई 389, कोई 912, इस तरह से कोई 102, इस तरह से सबने लिखा, 50 बच्चों ने लिखा, तो टोटल आउटकम क्या हो गया बेटा? 50, समझ गए? और बोल रहा है फाइंड द प्रोबेबिलिटी दैट द नंबर डिविजिबल बाय 3। तो अब वो जितने भी डिजिट 50 में से लिखे हैं तो तुम देखोगे कि 15-17 बच्चे जो हैं जरूर ऐसे होंगे, 20 बच्चे ऐसे होंगे जिनका 3-digit का नंबर क्या होगा, 3 से डिविजिबल होगा। तो ये एक्टिविटी है, तो हम कह सकते हैं 20 बच्चे मिले तो हम 20 लिख दिए, तो हम कहेंगे 2/5 प्रोबेबिलिटी है उसका जो बच्चों ने 3-digit से डिविजिबल नंबर लिखा, क्लियर है? और yes. और यहाँ पे एक और भी बच्चा yes, हमारे क्लास में एक और बच्चा है, मुझे अच्छा लगता है उसका नाम लेते हुए, जो किसी वजह से रोड पे बैठने का गुजारिश कर रहा था। नाम क्या है उसका बेटा, भूल रहा हूँ, थोड़ा सा बता दो कौन रोड पे बैठ। अभिषेक ही नाम है ना? हाँ हाँ अभिषेक, क्या बोल रहे थे तुम रोड पे बैठ के क्या गिनती करोगे बताओ बेटा? सर व्हीकल अब गिनना था।
अच्छा तुमको व्हीकल गांव में गिनना है, शहर में गिनना है, पटना में गिनना है, कहाँ गिनना है बेटा? अभिषेक क्वेश्चन नंबर 9 के लिए, वो क्वेश्चन नंबर 9 नहीं, गिनने की बात भी अगर हम कर ले तो कहाँ पे चाहोगे बैठना बताओ, तुम्हारे लिए अच्छा सीट लगवा देंगे। सर अभी तो गांव में है, गांव में गिनती में कम आएगा कि गांव में भी अच्छा खासा है व्हीकल? कम है सर, कम है ना, तो उतना मजा नहीं आएगा। ऐसे यहाँ रफ्तार है ना, तुरंत तुरंत, और क्यों टू व्हीलर, थ्री व्हीलर को भी गिनेंगे, फोर को भी गिनेंगे, यहाँ रहते ना तो तुम तो सही जगह रहते भी हो, वहां से बाहर है रोड, बैठ जाते तो क्या बात है। चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। तो यहाँ पे भी वही है बेटा, प्रोबेबिलिटी के लिए अलग अलग एक्टिविटी दिया हुआ है, समझ गया ना, क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन पूछिए। इसका असाइनमेंट ये क्या बच्चों, बोलिए, क्योंकि 15.1 के बाद तो लगता ही नहीं है कि है कुछ, है कुछ इसके बाद नहीं है ना? नो सर। तो मैं आपको इसका एक, मैं इसका आपको एक असाइनमेंट शेयर कर रहा हूँ बेटा, ठीक है ना, और ये असाइनमेंट जो है आप सॉल्व कर लीजिएगा। वेट, इट इज फ्रॉम दिस, अच्छा क्वेश्चन दे दो, एक साथ इसमें दिया हुआ है, एक स्टैटिस्टिक्स सेंटर देखो, असाइनमेंट तो बहुत बड़ा है, इसमें तीन तीन एक्सरसाइज है एग्जाम्पलर का, और आप लोगों के पास स्टेटिस्टिक्स के भी पार्ट हैं, तो ये देना थोड़ा भारी हो जाएगा आपके लिए, तो हम जो है दूसरा आपके लिए देखते हैं जो थोड़ा आसान हो। और क्वेश्चंस में देख लेते हैं आपके लिए प्रोबेबिलिटी में, ये ठीक है, यहाँ सब कुछ है आपके लिए, तो ये आपको मैं असाइनमेंट ऑफ प्रोबेबिलिटी आपको शेयर कर दे रहा हूँ मैं। चलो बेटा ऑलरेडी आई हैव शेयर्ड इट, ठीक है, ये अच्छे क्वेश्चन है प्रोबेबिलिटी का, तो आप इसको बना लीजिएगा, दिस इज द होमवर्क फॉर प्रोबेबिलिटी, ठीक है। और सरफेस एरिया का भी एक हॉट क्वेश्चन आपको शेयर कर दूंगा मैं, तो मिल गया बच्चों व्हाट्सएप पे ग्रुप पे मिल गया? यस सर। ये yes, आप लोग बना लीजिएगा, ये क्वेश्चन बनाइएगा, मतलब आपके बुक का फिर कुछ बचेगा नहीं, और उसके बाद चैप्टर टेस्ट और बाकी चीज आप कर सकते हो, ठीक है ना। ऐप पे भी दो टेस्ट मैंने डाला था, तो जो जो बच्चे होंगे बुक में उनको मिला होगा, देख लेना। सो ओनली 8 क्वेश्चन है क्या बेटा? 8 क्वेश्चन है, लेकिन इसमें कोई टेबल का रेफरेंस नहीं दिया गया है, इट हैज ये खुद से अपना इसके अंदर टेबल है, ठीक है, और ये सारा का सारा क्वेश्चन बनाइएगा। मेरे पास और बहुत सारे क्वेश्चन है, नॉट टू वरी, आपको जब जरूरत होगी, एक दिन का होमवर्क इससे ज्यादा क्या दूं, ठीक है। चलिए तो बच्चों ये कर लीजिएगा, और किसी को भी प्रोबेबिलिटी में कोई और दिक्कत है पूछिए, एक बार हम देख ले इसको फिर से, कल की जहां बात हुई मैं बोलना चाहूंगा इसके एग्जांपल्स देख लीजिए।